अस्सलाम वालेकुम वीवर, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ तोशिबा 10 का एक एरर शेयर करता हूँ जिस पर आता है E71। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये आ गया E71। मैं दिखाता हूँ किस तरह ये रीसेट होता है। इससे पहले मेरे नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। तो दोस्तों, इस तरह ये वॉश, स्पेन और सुपर ड्राई, इन बटन को आपने दबा के रखना है इस तरह, और फिर ऑन करना होगा। ये एक ख़ुदकार आवाज़ देगा आपको। ये अभी इसने ख़ुदकार आवाज़ दे दिया, ये रीसेट हो गया। अभी ये मुकम्मल कन्फर्म हो गया। अभी देख सकते हैं आप लोग कि किस तरह रीसेट हो गया। तो आप खुद भी इस तरह ट्राई कर लें और रिपेयर कर सकते हैं। ओके व्यूअर्स, अपना ख्याल रखें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।